भाई कैमरा मारो ये ऊपर। एमसी साहब नहीं मेरी गल सुनो, किसी को कल जान माल का नुकसान हो सकता है। नमस्कार दोस्तों, मैं बजरंगी पांडे और आप देख रहे हैं जीबीसी अपडेट। जीबीसी अपडेट में आज हम आपको एक बहुत बड़ी अपडेट देने जा रहे हैं और अपडेट है होशियारपुर शहर के इतिहास से जुड़ी हुई। होशियारपुर शहर की शान कहे जाने वाले शीश महल बाजार में शीश महल का वर्तमान में क्या हालात हैं, क्या मौके पर परिस्थितियां हैं, इन सब से आज आपको अवगत करवा दें। यह शीश महल बाजार का शीश महल है जिसे देखने के लिए जहां दूर दूर से विद्यार्थी और जो यहां पे टूरिस्ट आते थे वो भी मुख्यतः यहां की कलाकारी देखने आते थे। कलाकारी देखे भी क्यों ना, उम्दा कलाकारी की गई थी। आज भी आप मूर्तियां देख सकते हैं, कहा जाता है कि सैकड़ों वर्ष बीत जाने के बाद भी यह मूर्तियां जस की तस बनी हुई है। और अगर मूर्तियों को आप देखें आज भी आपको ऐसा लगेगा कि मूर्तियां किरदार में आपसे बातें करने लगेंगी। सो ये दृश्य तो प्रत्यक्ष दिख रही है, परंतु रोने वाली बात यह है कि इनका रख रखाव नहीं हो पा रहा। बड़ी बात यह है कि बीती सरकार इसके लिए ग्रांट भी लेकर आई, बड़े बड़े वादे भी किए गए कि शीश महल का पुनरुद्धार किया जाएगा और इसके निर्माण पर, इसके रख रखाव पर काफी खर्च भी किया जाएगा, परंतु धरातल पर, जमीनी स्तर पर ऐसी कोई एक्टिविटी या गतिविधि दिखाई नहीं दे रही है, जो कि होशियारपुर वासियों के लिए चिंता का विषय है, क्योंकि यह होशियारपुर के यादगार के रूप में जाना जाता है। बाढ़ दे एमसी साहब भी साडे नाल बने ने, उन्होंने भी अज तिखे सवाल पूछ ले जान कि आखिरकार क्यों नहीं शीश महल बाजार का पुनरुद्धार हो सकया। एमसी साहब पहला तो बहुत बहुत स्वागत करते हैं ਤੁਹਾਡਾ। हाँ जी नमस्कार जी, बहुत बहुत धन्यवाद ਤੁਹਾਡਾ ਤੁਸੀਂ ਆਏ ਸਾਡੇ ਕੋਲ। एमसी साहब साडे शहर की शान है शीश महल बाजार, की हालात ने अज ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਪਾ ਰਹੇ ਹੋ? शीश महल का ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਹਾਲ ਦੇ ਸਕਦੇ ਆ, ਉਹ ਦੇਖੋ ਤਾਂ ਸਹੀ। ਆਪਾ ਜੀ ਕੈਮਰਾ ਮਾਰੋ ਜਿਹੜਾ ਉੱਪਰ, ਉਹ ਜਗ੍ਹਾ ਡਿੱਗਣ ਵਾਲੀ ਆ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਦੋਂ ਡਿੱਗ ਜਾਣੀ ਆ ਤੇ ਕਦੋਂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਹਦੇ ਉੱਤੇ ਡਿੱਗਣੀ ਆ, ਕਿਹਨੇ ਮਰ ਜਾਣਾ ਵਾ, ਕੋਈ ਇਹਦਾ ਜੀਣ ਉਧਾਰ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਸਰਕਾਰ ਜਿਹੜੀ ਪਹਿਲੀ ਸਰਕਾਰ ਸੀਗੀ ਉਹ ਗ੍ਰਾਂਟ ਲੈ ਕੇ ਆਈ ਸੀਗੀ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਗ੍ਰਾਂਟ ਪਾਸ ਹੋ ਗਈ, ਰੈਨੋਵੇਸ਼ਨ ਇਹਦਾ ਹੋਣਾ ਹੈਗਾ, ਬਹੁਤ ਸ਼ਾਨਦਾਰ ਹੋਣਾ ਹੈਗਾ। ਇੰਡੀਆ ਤੋਂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਹੜੀ ਕਿਹੜੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੋਂ ਟੀਮਾਂ ਆਈਆਂ ਸੀਗੀਆਂ ਇਹਦਾ ਰੈਨੋਵੇਸ਼ਨ ਕਰਨ ਦੀ, ਸਾਰੀ ਰੈਨੋਵੇਸ਼ਨ ਹੋਣੀ ਸੀਗੀ, ਲੇਕਿਨ ਜਿੱਦਾਂ ਹੀ ਸਰਕਾਰ ਬਦਲੀ ਆ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਗ੍ਰਾਂਟ ਵਾਪਸ ਮੋੜਤੀ। ਇਹ ਹੁਸ਼ਿਆਰਪੁਰ ਦਾ ਮੇਰੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ 100 ਸਾਲ ਤੋਂ ਆਈਡੀਆ 100 ਸਾਲ ਤੋਂ ਉੱਪਰ ਦਾ ਹੋ ਗਿਆ ਹੋਣਾ ਵਾ, ਜਿੱਥੇ ਤੱਕ ਮੈਂ ਸੁਣਿਆ ਵਾ 100 ਕੇ 110 ਸਾਲ ਤੋਂ ਉੱਪਰ ਹੋ ਗਏ ਇਹਨੂੰ ਬਣੇ ਨੂੰ। ਉਹਦਾ ਹਾਲ ਦੇਖੋ ਕੀ ਆ, ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਆਹ ਕਲਾਕਾਰੀਆਂ ਦੇਖੋ ਜਿਹੜਾ ਕਿੱਦਾਂ ਦੀ ਕਲਾਕਾਰ, ਤੁਸੀਂ ਅੰਦਰ ਨਹੀਂ ਗਏ ਹਜੇ? ਅੰਦਰ ਮੈਂ ਗਿਆ ਵਾ, ਹਜੇ ਵੀ ਚਾਬੀ ਮੰਗਾ ਕੇ ਤੈਨੂੰ ਅੰਦਰ ਦਿਖਾ ਦਿੰਦਾ ਵਾ। ਅੰਦਰ ਦੇਖੋਗੇ ਭਗਵਾਨ ਦੀਆਂ ਫੋਟੋਆਂ, ਗਣੇਸ਼ ਭਗਵਾਨ ਜੀ ਦੀਆਂ ਫੋਟੋਆਂ, ਰਾਧਾ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਦੀਆਂ ਫੋਟੋਆਂ, ਸ਼ੀਰਾਂ ਦੀ, ਮਾਤਾ ਦੀ, ਪੂਰਾ ਦਰਬਾਰ ਲੱਗਾ ਦਾ ਵਾ। ਜਿਹਨੇ ਬਣਾਇਆ ਸੀਗਾ ਉਹਦਾ ਦਰਬਾਰ ਵੀ ਬਣਿਆ ਦਾ ਅੰਦਰ। ਪਰ ਕੀ ਆ, ਇਹਦੀ ਰੈਨੋਵੇਸ਼ਨ ਦੇ ਪੈਸੇ ਆਏ ਸੀਗੇ, ਉਹ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਵਾਪਸ ਮੋੜਤੇ। ਇੱਕ ਹੁਸ਼ਿਆਰਪੁਰ ਦੀ ਇੰਨੀ ਤਗੜੀ ਜਗ੍ਹਾ ਬਣੀ ਹੋਈ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਬਹੁਤ ਪੁਰਾਣੀ ਹੈ, ਹੁਸ਼ਿਆਰਪੁਰ ਦੀ ਯਾਦਗਾਰ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਤਾਂ ਸੰਜੋ ਦਿਓ, ਕਿੰਨੇ ਸੰਜੋ ਸਕਦੇ ਐਮਸੀ ਸਾਹਿਬ? ਨਹੀਂ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ, ਹੁਣ ਹੈਰੀਟੇਜ ਬਾਜ਼ਾਰ ਬਣ ਰਿਹਾ ਆਪਣਾ, ਹੈਰੀਟੇਜ ਡੱਬੀ ਬਾਜ਼ਾਰ ਦੀ ਗ੍ਰਾਂਟ ਪਾਸ ਹੋਈ ਦੀ ਆ, ਉਹ ਬਾਜ਼ਾਰ ਬਣ ਰਿਹਾ ਵਾ। ਤੁਸੀਂ ਪੁਰਾਣੇ ਹੈਰੀਟੇਜ ਤਾਂ ਸਾਂਭ ਦੋ, ਪਹਿਲਾਂ ਨਵੇਂ ਹੈਰੀਟੇਜ ਤਾਂ ਬਣਾਈ ਜਾਂਦੇ ਪਏ ਆ, ਪੁਰਾਣੇ ਹੈਰੀਟੇਜ ਜਿਹੜੇ ਬਣੇ ਹੋਏ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਾਂਭੋ। ਐਮਸੀ ਸਾਹਿਬ ਕਿਹਨੂੰ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਮੰਨਦੇ ਹੋ? ਸਿੱਧੀ ਸਿੱਧੀ ਗੱਲ ਤੇ ਜੇ ਆਪਾਂ ਆਈਏ ਤਾਂ ਤਿੱਖੇ ਤੁਸੀਂ ਬਾਹਰ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਹੈਰੀਟੇਜ ਨੂੰ ਸਾਂਭਣ ਵਾਸਤੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਆਉਣਾ ਪਵੇਗਾ। ਸਰ ਕਿਹਨੂੰ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਮੰਨਦੇ ਹੋ ਕਿ ਗ੍ਰਾਂਟਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਆਈਆਂ ਨੇ ਉਹ ਨਹੀਂ ਲੱਗ ਰਹੀਆਂ ਜਾਂ ਫਿਰ ਆਪਣੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦੀ ਯਾਦਗਾਰ ਦੀ? ਭਾਜੀ ਮੇਰੀ ਸੁਣੋ ਗੱਲ, ਸਾਫ ਬੋਲਦਾ ਵਾਂ, ਗ੍ਰਾਂਟਾਂ ਆਈਆਂ ਸੀਗੀਆਂ ਜਦੋਂ ਸਰਕਾਰ ਚੇਂਜ ਹੋ ਗਈ, ਗ੍ਰਾਂਟਾਂ ਮੋੜਤੀਆਂ, ਇਹ ਕੋਈ ਮਤਲਬ ਥੋੜੀ ਹੁੰਦਾ ਵਾ। ਜਿਹੜੀਆਂ ਗ੍ਰਾਂਟਾਂ ਲੱਗੀਆਂ ਲੱਗੀ ਰਹਿਣ ਦਿਓ ਤੁਸੀਂ, ਬਸ ਉਹੀ ਗੱਲ ਹੋ ਗਈ, ਜਿਹੜੀ ਸਰਕਾਰ ਆਈ ਉਹਨੇ ਆਪਣੇ ਮਤਲਬ ਦਾ ਹਿਸਾਬ ਕਿਤਾਬ ਚਲਾਉਣਾ ਵਾ। ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਹੈਰੀਟੇਜ ਵੀ ਸੀਗਾ, ਫਿਰ ਉਹ ਵੀ ਹੈਰੀਟੇਜ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੰਦੇ, ਉਹਦਾ ਕੀ ਉਦਘਾਟਨ ਕਰਤਾ ਫਿਰ ਡੱਬੀ ਬਾਜ਼ਾਰ ਦਾ? ਜਿਹੜੇ ਪੁਰਾਣੇ ਹੈਰੀਟੇਜ ਆ ਉਹ ਥਾਂ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ, ਇਹਦੀ ਗ੍ਰਾਂਟ ਕਿਉਂ ਮੋੜਤੀ ਵਾਪਸ? ਤੁਸੀਂ ਸੋਚਣ ਦੀ ਗੱਲ ਆ, ਉਹਦਾ ਹਾਲ ਤਾਂ ਦੇਖੋ ਕੀ ਆ। ਮੇਰੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਇਹ 6 ਮਹੀਨੇ ਜਾਂ ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਡਿੱਗ ਜਾਣਾ ਵਾ, ਪੂਰਾ ਨਹੀਂ ਡਿੱਗੂਗਾ, ਉੱਪਰ ਹੋ ਡਿੱਗੂਗਾ।
ये ना सोचियो कि हाँ ये पूरा डिग जाना वा, बहुत मजबूत है पुराने टाइम दियाँ ये इमारत बनिया हुई हैं। अजकल के टाइम दियाँ तो चलो बारिश आँदी कुछ नहीं डिग जा वा। मैं इन्हों एक गल कहना चाहना वा, भाई सुन लो मेरी गल, इधर करो भाई जरा कैमरा। मैं ये कहना चाहना वा जे ग्रांट बंद करनी सी डब्बी बाजार की भी कर देंगे, नवियां हैरीटेज बनाई जाने जो पुरानियां इमारत जिहड़ियां इन्ने सदा तो बनिया उन्होंने संजो ही नहीं सकते। एमसी साहब बिच रोक रहे हैं, माड़े शहर वासियों ये भी दस दौ, दर्शकों भी दस दौ कि जे इन रेनोवेट कर देंगे तो रेवन्यू भी जनरेट होगा शहर न सरकारी खजाने। मेरी गल सुनो, पहला दो रुपये टिकट होंगी सी, फिर पांच रुपये टिकट होंगी सी, नुकसान हो जाए कोई बच्चा थले आ जाए कुछ हो जाए, अंदर जाके देख लो खस्ता हालत है। इसी करके पिछली सरकार ने ग्रांट लियांदी सी कि इस नूं आपां रेनोवेट करिए, बहुत साल पुरानी ते पुश्तां पुरानी। मेरे हिसाब नाल जे देखो मेरी तो 38-39 साल की उम्र है, ये जदों कि मैनू पता वा 100 तो उपर साल इनू हो चुके है, ता ही सीगा कि जे रेनोवेशन होगा पब्लिक आऊगी टूरिस्ट आऊगी उन्ना बाजार का काम बधूगा। अगे 2 रुपए से 5 रुपए टिकट होंगी सी, हूँ जिदा डब्बी बाजार आ, मैं तुम डब्बी बाजार भी जाके चलता वा, हूँ डब्बी बाजार में क्यों ग्रांट मिली सी, क्योंकि हाथी दंद का काम होंगे एक बार, हूँ तुम्हें पता हाथी दंद के उत्ते बैन लग गया था वा, ठीक है। इस करके चिट्टे काम का चिट्टा वो होंगे वा प्लास्टिक ओदा काम होंगे वा चिट्टे प्लास्टिक के नाल। सो एमसी साहब मुख की गल यह है कि हूँ तुम प्रशासन ज सरकार की अपील करते हो? प्रशासन मैं यही कहूँगा महाराज जिहड़ियां नवीआं चीज़ां ना उन्हां नूं बाद च सुधारो, जिहड़ियां पुरानियां चीज़ां पुश्तां दे उत्तों साडे दादे परदादियां दे उत्तों हैगी पहिलां उन्हां नूं तां संभाल लो, नवीआं नूं तुसीं ग्रांटां देई जांदे पए आ, जिहड़ियां नवीआं नूं ग्रांटां दित्तियां वी आ उह वी नहीं सुधरदियां पईआं। सो एमसी साहब दा दिल किन्ना क रोंदा है इन्हां दीआं गल्लां तों साफ पता लगदा है, आखिरकार रोण भी क्यों ना, क्योंकि इन्हां दे वार्ड दी यादगार जिहड़ी है उह इंज बरसात दे मौसम दे विच छड़ दिता गया, जिस यादगार नूं देखण कदे कदाई दूरों दूर लोग इत्थे पहुंचदे सन ते पंजाब वासी लगातार इत्थे आउंदे सन, उन्हां दा कोई देखभाल नहीं किया जा रहा। शीश महल के बिल्कुल सामने रह रहे उन लोगों से बातचीत कर लेते हैं। क्या नाम भाई साहब आपका? मलाई। आप मलाई जी शीश महल के सामने रहते हैं, क्या मौजूदा हालात हैं? ईमानदारी के साथ सच बताइए। इधर तो काम कुछ नहीं हुआ है, मंदिर जैसे जैसे पहले जैसा देखा ऐसा ही तो है, कोई काम नहीं हुआ, ऐसे काम करना चाहिए। शीश महल दे बिल्कुल सामने दुकानदारी कर रहे दुकानदार वीरा ना भी गल कर लिए। सर की नाम जी अपना? मेरा नाम अतुल है जी। अतुल कौन सी शॉप है आपकी? अपनी जनरल स्टोर है, मनियारी शॉप है। शीश महल का वर्तमान में मौजूदा हालात क्या है? यहाँ शीश महल के हालात बहुत खराब है, यहाँ पर ये साइड से काफी गिरने वाला है, अभी ये किसी का भी नुकसान हो सकता है, किसी की भी मौत हो सकती है यहाँ पर गिर जाएगा तो, साइड से सारा खराब है। अभी हमने पीछे देखा कमेटी बाजार में वो दुकान गिर गई मशहूर पूरी छोले की राजू जी की, तो क्या जितनी बारिश हो रही है या जितना प्रशासन संभावना जारी कर रहा है, मौसम विभाग अलर्ट जारी कर रहा है, इसको देखते हुए कितना डर और भय का माहौल है? सर पूरा भय का माहौल है, क्योंकि ये तो गिरने ही वाला है, कभी 100 साल से ऊपर हो गया इसको, ये कभी भी गिर सकता है, ये तो प्रशासन को चाहिए कि इसका कुछ करे या फिर इसको कुछ करे इसका, तभी तो ठीक होगा। ये कैमरे की नजर से देख पाएंगे तो पिछले सरकार ने जब ग्रांट जारी की तो ग्रांट जब इसका रिलीज किया गया था उस समय काम इसको रेनोवेट करने का शुरू हुआ। पता जी की ना जी अपने? मेरा दीपक वर्मा जी। आप वर्मा जी शीश महल बाजार का जी इस समय क्या हालात है, बिल्कुल सच बोलिएगा और निडर होके बोलिएगा। ठीक है सर, देखियो जी जिदा बारिश वगैरह आती है कंडीशन बहुत खराब है, क्रैकिंग आ चुके हैं, किसी तो कल जान माल का नुकसान हो सकता है, इस करके यदि रिपेयर और मेंटेनेंस रखनी चाहिए, इन्नी वधिया चीज़ है शहर नूं मिली हुई। देखो बाल फॉरन आप देखते कि पुरानिया पुरानी चीज़ा सामभ के रखते लोग अपनी, साढ़े देख लो जी शहर के इन्नी वधिया चीज़ हो के भी मेंटेनेंस है नहीं, किन्नी मेहनत की रखे चीज़ बनाई हो अगे पीढ़ी में मिलनी नहीं ये चीज़। सो इस करके मैं तो यही चाहना है एक शहर वासी हुंदा होया भी इस चीज़ नूं मेंटेनेंस किया जाए और यदि रिपेयर की जाए, कल किसी के उपर जान माल का नुकसान ना हो, बारिश के कई पुरानिया बिल्डिंगा डिग दी पमेटी बाजार भी डिगे। हाँ जी, सो इस करके काफ़ी लंघ दे ट्रैफिक वगैरह बच्चे आते हैं, कल नुकसान हो चीज़ का फायदा नहीं कोई सर।
मैं तो यही अपील करता जी भी केयर की जाए जी कि 100 साल पहला नहीं बनी होनी है। एक दो बारी उत्थे जाने का मौका भी मिलिया सानू बहुत ज़्यादा ही छत और जड़ियाँ वो अंदर मूर्तियाँ बनी हुई हैं उन्होंने काफ़ी ज़्यादा फ्रैक्चर आ चुकी है और मैं तो यही कहूँगा कि सरकार के ध्यान में लिया के एस्टीमेट तैयार होएगा वो मुताबिक ही असी तो मैं संबंधित साढ़े बहुत ही सत्कारयोग पंजाब के कैबिनेट मंत्री पंडित ब्रह्म शंकर जिंपा जी और जेडे कि हुशियारपुर के मौजूदा विधायक भी ने उन्होंने ध्यान में लिया के आप कराने की कोशिश करूँगा कि दां जो ये जी हुशियारपुर की एक विरासत नूं सांभ के जड़ा रखा जा सके। सो सीस महल बाजार के लोगों ने दुकानदारों ने और स्थानीय निवासियों ने शीश महल के पुनरुद्धार के लिए इसकी साम संभाल के लिए पुरजोर अपील की है। अगर यह वीडियो प्रशासन की ओर से कोई भी अधिकारी देख पा रहे हैं तो उन्हें प्राथमिकता के आधार पर इस पर विचार करते हुए इसका काम शुरू करवाना चाहिए क्योंकि यह केवल शहर के धरोहर को संभालने का सवाल नहीं है, यह सवाल है प्रत्येक नागरिक की कीमती जान को बचाने का। कैमरामैन जितेंद्र प्रिंस के साथ मैं बजरंगी पांडे, जीबीसी अपडेट।